इस्तिग़फ़ार को बढ़ा दो, बहुत ज़्यादा बढ़ा दो, कसरत इस्तिग़फ़ार करो। अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबू इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबू इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबू इलैह। वेरी सिंपल। ये मत सोचो मेरी ज़िंदगी में मसाइल क्या हैं, डिमोटिवेशन को हावी ना होने दो। बस एक बार ज़हन से निकाल दो कि मुझे कोई मसला नहीं है और इस्तिग़फ़ार करो। ऐ अल्लाह मेरी गलती है, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबू इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबू इलैह। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कसरत इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसके लिए रिलीफ़ ज़रूर निकालता है और उसे वहाँ-वहाँ से देता है कि उसका गुमान भी नहीं